मैं आम आदमी से नहीं बोलूंगा कि अपनी स्कूटी छोड़ दो और पैदल चला करो क्योंकि स्कूटी से क्लाइमेट चेंज हो रहा है। ये मूर्खता की बात होगी। तुम नहीं मासिव एमिशन कर रहे हो, तुम बेकार में अपने आप को दोष मत दो। जो मासिव एमिशन कर रहे हैं वो कौन है उनको समझो। हम गलत जगह पे दोष दे रहे हैं। जहां पर लोग 46-47 डिग्री में भी पंखे के नीचे बैठे हैं, मैं तो कह रहा हूं कि कम से कम उनको कूलर तो मिलना चाहिए। हमें डिग्निफाइड लाइफ जीने के लिए जितना एनर्जी कंज्यूम करना है वो तो हम करेंगे ही। जो लोग मासिव कंजम्पशन करते हैं उनके कंजम्पशन को रोकना पड़ेगा। हमने उनको जो सुविधाएं दे रखी हैं, पद दे रखे हैं, ओहदे दे रखे हैं, हमें उनको नीचे लाना पड़ेगा। और जनतंत्र में ऐसा संभव है? जनतंत्र सिर्फ वोट से ही नहीं काम करता, सोशल मीडिया पर आपके एक लाइक से भी काम करता है।